राम राम दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब लोग सकुशल मंगल में होंगे। हाँ, चुनाव आ गया है दिल्ली का। अपने नटवर लाल आजकल इनको खांसी बढ़ गई है। केजरीवाल एक मंच में संबोधन करते हुए कम से कम 8-10 बार खांसे हैं। 5 साल में इसको कभी भी खांसते हुए नहीं सुना दिया, लेकिन जैसे ही चुनाव आया तैसे ही केजरीवाल की खांसी बढ़ गई है। ये इतना बड़ा गिरगिट है कि इतने रंग बदलता है ना कि गिरगिट भी शर्मा जाता होगा कि इतना रंग ये कैसे बदल लेता है। क्या लेकर के आया मंच पे कि मैं अपनी माता बहनों को 1000 रुपये महीने का दूंगा। ऊपर से बोलता है कि अभी तो चुनाव 10-15 दिन में घोषित होने वाले हैं, तो अभी तो ट्रांसफ़र नहीं कर सकता हूँ, लेकिन चुनाव के बाद तुरंत ही मैं 1000 की जगह 21 रुपये ट्रांसफ़र करूँगा। मेरे आदमी आएंगे आपके घर पे और आप लोग को पर्चा दे करके जाएंगे। आप लोग वो फॉर्म भर देना और आप लोग चुनाव जीतने के तुरंत ही बाद वो फॉर्म जमा कर देना और पैसा आप लोग को 2100 रुपये मिलना शुरू हो जाएगा। आपको याद है इससे पहले 2024 के लोकसभा चुनाव में अप्रैल मई में कांग्रेस ने भी यही किया था। सब लोगों को बोल दिया था कि साल का 1 लाख रुपए 8,800 रुपये कुछ महीने का मिलना हो जाएगा। विशेष समुदाय के घरों में चिपका पर्चा बना करके भेज दिया कि आप इलेक्शन होने के बाद तुरंत आ जाना कांग्रेस ऑफिस में, आप लोग को 8,800 रुपये तुरंत मिल जाएगा। लखनऊ में, पूरे देश में हर जगह देखो विशेष समुदाय के लोग जाकर के, मुसलमान औरतें बुर्काधारी जाकर के कांग्रेस के ऑफिस के सामने लाइन लगा करके धिंगाड़ा किए थे कि 8,800 का कांग्रेस ने वादा किया कि चुनाव खत्म होने के बाद ही चुनाव खत्म हो गया। तो ये एक तरह से चुनाव से पहले जो पैसे देने का वादा करके या पैसे देने की रिसिप्ट एक तरह से या फॉर्म दे करके घर घर में भेजा जाता है, तो एक तरह से ये रिश्वत है। चुनाव आयोग को इस पे संज्ञान लेना चाहिए। ये लोग तो हमेशा इलेक्शन कमीशन चुनाव आयोग के ऊपर हमेशा उंगली उठाते रहते हैं, तो इलेक्शन कमीशन अब खुद जाकर के इस पे संज्ञान लेना चाहिए कि क्या हो रहा है। आपको ये करना ही था तो 6 महीने साल भर पहले कर देते थे। वो करना है तो तुरंत उनको ट्रांसफर कर दो इलेक्शन से घोषित होने से पहले। ये लॉलीपॉप देना क्या है कि मतलब कि हम इलेक्शन जीत जाएंगे तो फॉर्म लेकर आना हमारे ऑफिस में तो हम देना, मतलब कि उसके घर में फॉर्म दे रहे हो, जिसको दे रहे हो उससे ये कह रहे हो कि उनको 21 रुपये दे रहा हूँ और आप आकर के वोट दे देना मुझे। ऊपर से बोल रहा कोई पैसे बोले पैसे कहाँ से आए तो बोल देना कि ये अरविंद केजरीवाल के पास जादू की छड़ी। अरे क्या जादू की छड़ी है? लाइट बिजली बिल जितना लोगों के एक तरह से लाइट बिल और पानी का बिल जो फ्री किए भी हो, एक तरह से करके दूसरे तरह से उससे डबल वसूलते हो। ये वहाँ की दिल्ली की पब्लिक को भी ये समझ में नहीं आता है। अगर 2100 रुपये माना कि महिलाओं को मिल जाएगा, तो दूसरा जो दारू के ठेके जो जगह जगह पे खोल करके दे देंगे, उनके मर्द जाकर के वहाँ से वो 2100 जगह के 21,000 के दारू पियेंगे महीने के। घर भी बेचेंगे, घर के बर्तन भी बेचेंगे। उन्हीं महिलाओं के भाई, पति
लड़का, ये सब जाकर के वही दारू पिएंगे। चलो अभी इनलीगल किए थे, स्कैम किए थे दारू का, अभी तो लीगल कर दोगे, चलो ठीक है, तो ठेका तो बढ़ा ही सकते हैं हम। गली गली में आने के बाद बोल दोगे किराने की दुकान में भी दारू मिलेगी। 21 रुपए कौन से काम आएंगे वो महिलाओं को? इतने सारे स्कैम करके 10 साल में अपने काम गिनाने की जगह कि हाँ मैं ये काम करके आया हूं, मैं ये दिल्ली के लिए किया हूं, इसके ऊपर हमें वोट दो। भारतीय जनता पार्टी कैसी है? कुछ भी हो, जो भी करती हो, काम तो गिनाती, हाँ हाँ मैं ये काम किया, इसके ऊपर मुझे वोट दो। जब सामने से काम के ऊपर ना करके कम्युनल करने के, तो अपोजिट पार्टी कांग्रेस या ये इंडी गठबंधन वालों की तरफ से वो किया जाता है कि हाँ तब हिंदू मुस्लिम होता, नहीं तो भारतीय जनता पार्टी पहले जाती है तो अपने काम के दम पर ही जाती है। 10-11 साल दिल्ली में राज किए तो अपने काम पे जाओ ना। वो तो नहीं होएगा तुमसे, क्योंकि काम किए ही नहीं दिल्ली में। दिल्ली वासी ये जानते हैं, लेकिन वही कुछ जो विशेष समुदाय है और जो आपके पाले हुए जो गुंडे हैं एरिया में, डर के मारे कुछ लोग जो तुम्हारी वाहवाही करते, बाकी तो कोई नहीं करता है। क्योंकि सब जानते हैं कि जो भ्रष्टाचार के विरोध में बनी पार्टी वो एक नंबर के भ्रष्टाचारी निकलेगी, ऐसा कोई नहीं सोचा था। भ्रष्टाचार के उसमें चुनाव लड़ करके और खुद ही भ्रष्टाचार में इतने डूब गए कि 6-7 महीने जेल में भी रह के आना पड़ा। तो सरकार भी क्या करे, फास्ट ट्रैक पे इनका केस क्यों नहीं चला रहे कि इनको फाइनल करके तुरंत जेल भेजने की तैयारी करे। जो दिल्ली में बैठी हुई सरकार वो भी लिपा पोते कर रही है। इनको फास्ट ट्रैक पर चलाओ, मुकदमा चलाओ, मुकदमा चला करके 3 महीने 6 महीने में जाकर के इनको जो भी मुकदमा का निकासी कराए। इतने सारे घोटाले, क्या चीज में, कौन से इनके मंत्रालय जिसमें घोटाला ना हुआ हो? जल विभाग में घोटाला, एक्साइज पॉलिसी में घोटाला, शराब मामले जिसमें जेल ही जाकर के आ गए हैं, PWD में घोटाला, जो शिक्षा जिसको बोलते कि हमारा सबसे बड़ा, उसमें भी घोटाला, उसके ऊपर भी केस इनके ऊपर चल रहा है। लेकिन यही बोले कि ये पॉलिटिकल केस हमारे ऊपर है। लेकिन जब भी कहीं आग लगे तभी धुआं उठाया ना, ऐसे तो नहीं हुआ। किए तो जरूर हो ना। ऑक्सीमीटर में भी कोविड के टाइम में जिसमें आदमी मर रहे, उसमें भी घोटाला किया है। बस खरीदी गई दिल्ली के लिए, उसमें भी घोटाला। अरे ऐसा कुछ तो छोड़ो जिसमें घोटाला ना हो। दिल्ली की जनता मर रही तो अपने लिए शीश माल बनाया। करोड़ों रुपए के पर्दा, टॉयलेट, ऑटोमेटिक दरवाजा, करोड़ों रुपए इसमें खर्चा किया। जो भाई बोल के आया कि मैं 2 रूम के कमरा पास हो गया हमारे लिए, कितना दोगला और नीच गिरगिट आदमी है, इसका कुछ बेहता नहीं है। तो दिल्ली वालों, ये गिरगिट से सावधान रहे, इसकी बात में बिल्कुल मत आना। एक नंबर का लुच्चा लफंगा है, इसकी बातों को ध्यान से सुनो। इसकी बॉडी लैंग्वेज देखो, साफ दिखता है कि झूठ बोल रहा है, मक्कार आदमी है। आज की इसकी वीडियो लगा रहा हूं मैं, इसकी तरह ध्यान से इसका चेहरा देखो। ऐसे बात कर रहा है कि जैसा लग रहा है कि सामने से सबको बेवकूफ बना रहा है। तो दिल्ली वालों सावधान रहो इस गिरगिट से, ये बहुत खतरनाक है। इसको वोट नहीं करना,
एक बार कांग्रेस चल जाएगी, कांग्रेस भी नहीं चलेगी, बीजेपी को ही वोट करना जरूर, लेकिन ये इसको तो बिल्कुल नहीं करना। ये वो दुमुहा सांप है कि किसी को भी नहीं छोड़ने वाला, अपने बच्चों को नहीं छोड़ा है, अपने बच्चों को झूठी कसम खा करके राजनीति में आया है। चलो दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आज मैं दिल्ली के लोगों के लिए दो बड़ी घोषणाएं करने के लिए आया हूं, और ये दोनों इतनी बड़ी घोषणाएं हैं, और दोनों घोषणाएं दिल्ली की महिलाओं के लिए हैं, मेरी माताओं के लिए, बहनों के लिए। दोस्तों, मैंने वादा किया था कि हर महिला के अकाउंट में हर महीने 1000 रुपए डलवाएंगे। आज मुझे ये ऐलान करते हुए बेहद फक्र हो रहा है कि आतिशी जी की अध्यक्षता में आज सुबह 10 बजे दिल्ली सरकार की कैबिनेट मीटिंग हुई, और उस कैबिनेट मीटिंग में ये प्रस्ताव पारित कर दिया गया कि दिल्ली की हर महिला के अकाउंट में हर महीने 1000 रुपए डाले जाएंगे। दोस्तों, इसके साथ ही ये योजना दिल्ली में लागू हो गई है। अब इस योजना के तहत महिलाओं को रजिस्ट्रेशन करना होगा, और रजिस्ट्रेशन के बाद जो महिलाएं रजिस्ट्रेशन करेंगी उनके अकाउंट में 1000 रुपए आने शुरू हो जाएंगे।